गेम ऑफ थ्रोन्स में हमने बहुत ज्यादा ड्रैगन्स देखे, लेकिन इनमें से जो सबसे बड़ा है उसका नाम है बलेरियन द ड्रेड। और हाउस ऑफ द ड्रैगन के अंदर जो हम वेगार को भी देख रहे हैं, ये इससे भी बहुत ज्यादा बड़ा है। गेम ऑफ थ्रोन्स बुक्स के अंदर जब टिरियन पहली बार इसका स्कल देखता है, तब वो उसको देख के ही हैरान हो जाता है और वो बोलता है कि इसका स्कल इतना ज्यादा बड़ा है कि इसके अंदर एक मैमथ को भी रख सकते हैं। प्लस इसी ड्रैगन का यूज एगॉन द फर्स्ट टारगेरियन ने पूरे वेस्टरोस को कॉन्कर करने के लिए यूज किया था अपनी सिस्टर्स के साथ। और इस ड्रैगन की फायर में इतनी ज्यादा पावर थी कि जब हेरानॉल के राजा ने एगोन को बोला कि तू मेरे कासल का कुछ नहीं कर सकता, उसके बाद एगोन ने बलेरियन के साथ पूरे कासल को ही मेल्ट कर दिया।